कहो नारद जी, बहुत समय व्यतीत हो गया, बहुत दिन बाद मुलाकात हो रही है। कहिए आप ठीक ठाक तो है ना? कहिए कैसे आना हुआ? देवलोक मृत्युलोक में सब ठीक ठाक तो है ना? हे प्रभु, आप तो सब जानते हैं, पर हम नारायण। क्या कष्ट है नारद जी, शीघ्र बताइए। हे प्रभु, नारद को कष्ट नहीं, खुशी है प्रभु, खुशी है। आज मैंने कामदेव पर विजय प्राप्त की है प्रभु, विजय प्राप्त की है। नारायण नारायण। वाह नारद जी वाह, आप तो बाल ब्रह्मचारी हैं। आपको तो अपने ब्रह्मचर्य का सफलतापूर्वक पालन करना चाहिए। अच्छा तो प्रभु मैं चलता हूँ। नारायण नारायण। श्रीमन नारायण नारायण नारायण। नारद जी के वचन को सुन करके भगवान विष्णु विचार में पड़ जाते हैं कि बाल ब्रह्मचारी के अंदर इस तरह से मोह पैदा हो गया है, इसे किसी न किसी तरह दूर करना है। विष्णु जी क्या करते हैं साथियों, आप लोग दृश्य के माध्यम से देखिएगा। वाह नारद, आपको मोह का इतना बड़ा घमंड हो गया है। आपका ब्रह्मचर्य नष्ट ना हो, इसके लिए हमें अपनी माया का कुछ उपाय करना होगा। मैं अपनी माया से तुम्हारा ब्रह्मचर्य नष्ट नहीं होने दूंगा। साथियों, इस दृश्य पर नमन टेंट हाउस गाजीपुर की तरफ से 100 रुपये का पुरस्कार आया है। मैं सभी की तरफ से उनसे आशीर्वाद की कामना करता हूँ और माता जी से नेक मनाया करता हूँ कि माँ आपका भंडार हमेशा भरा रखे। तेरी मर्जी का मैं हूँ